अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुशामदीद कहते हैं आपको अपने चैनल मास्टर एट वर्क पे। जी अस्सलाम वालेकुम मास्टर ने चैनल नेटवर्क जी खुश आमदीद। साड़ी कणक जुड़ी पई जी, एक पेड़ो बनया पिया जी। मौसम भी बड़ा गड़बड़ है, साढ़े कोल झक्खड़ हवा बदल बारिश, कोई निक्कियां निक्कियां कणियां ढानियां पईयां। दूआ पेड़ साडा बनया खला जी, थ्रेशर हुण मौके ते मौजूद है जी। ते थोड़ी हवा रुकदी तो असीं इंशाल्लाह चलाने जी। ते अजे ताईं हवा तेज़ आई है तो कोई बूंद भी नहीं सन, कोई लभना तीला भी। ते हवा रुकनी तो ही बननी साड़ी जी इंशाल्लाह। बकाया तो जिस टाइम थ्रेशर चलती जी तो इंशाल्लाह वेखने मूवी जी। अस्सलाम वालेकुम जी। एक पेड़ सा गाह लिया जी, ऊपर गाया गया तो दूए पेड़े ते हुण थ्रेशर ला ली जी। हुण ये भी चलाने पैन जी। मौसम इंजे ही है, बदल शदल है जी। जी चल गई है इस भी जी।